नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी पुरानी से पुरानी कफ खांसी से छुटकारा दिलाने का जबरदस्त तरीका। दोस्तों, सर्दियों का मौसम अपने साथ कई छोटी मोटी हेल्थ प्रॉब्लम जैसे खांसी, जुकाम या कफ लेकर आता है। इन प्रॉब्लम से छुटकारा पाना थोड़ा मुश्किल है, खासकर कफ से। अगर आप भी कफ से परेशान हैं तो दवाइयों के बजाय घरेलू नुस्खे इस्तेमाल करें। आइए आज इस वीडियो में मैं आपको संतरे की मदद से कफ खांसी से बचाव का तरीका बताऊंगी। दोस्तों, स्टीम्ड ऑरेंज से दूर करें कफ। अगर आप लंबे समय से कफ की समस्या झेल रहे हैं मगर दवाइयों से भी कोई फर्क नहीं नजर आ रहा तो स्टीम्ड ऑरेंज का इस्तेमाल करें, जो आपको कफ से आराम दिलाने में मदद करेगा। दोस्तों, कफ खांसी से राहत दिलाएगा स्टीम्ड ऑरेंज। इसे इस्तेमाल करने का तरीका: नमक के पानी में 20 मिनट तक संतरे को डुबाकर रखें। फिर संतरे के ऊपरी हिस्से को थोड़ा सा काट लें और कांटेदार चम्मच की मदद से संतरे के ऊपरी हिस्से पर ढेर सारे छेद करें। अब इसके ऊपर लगभग 1.5 चम्मच नमक छिड़कें। जब संतरा नमक को अच्छे से सोख ले तो इसका ऊपरी हिस्सा छिलके से कवर करें। कवर करने के बाद संतरे को बाउल में डालें। फिर कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए स्टीमर में रखें। अब इसे गर्मा गर्म खाएं। इसके जूस और पल्प को भी खाएं। दोस्तों, कफ और खांसी की समस्या के लिए इस स्टीम्ड ऑरेंज का इस्तेमाल करें, इससे आपको काफी फायदा मिलेगा। दोस्तों, आइए अब जानेंगे कफ से राहत पाने के अन्य घरेलू नुस्खे। नंबर 1 है हल्दी और शहद। दोस्तों, आधा कप गर्म पानी उबालें और इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर और शहद मिलाएं। फिर इस घोल को 2 से 3 मिनट तक उबालकर रोजाना काढ़े की तरह पिएं। नंबर 2 है अदरक। अदरक के छोटे छोटे टुकड़ों में काटकर 1 कप पानी में उबालें। इस पानी को दिन में 3 से 4 बार पिएं। आप चाहे तो इस पानी में शहद और नींबू भी मिला सकते हैं, जिससे कफ की समस्या भी दूर हो जाएगी। नंबर 3 नींबू और शहद। दोस्तों, 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर हल्का गर्म करें। फिर दिन में इसे 3 से 4 बार सिरप की तरह पिए, इससे भी आपको काफी फायदा मिलेगा। नंबर 4 है लहसुन। लहसुन की 2 से 3 कलियां पीसकर इसमें लौंग का तेल और शहद मिलाएं। दिन में कई बार इसका सेवन करें, इससे कफ से राहत मिलेगा। नंबर 5 है प्याज। दोस्तों, प्याज का आधा चम्मच रस लेकर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। दिन में इसका कम से कम 2 बार सेवन करें। इससे कफ से बचाव तो होगा, साथ ही गले की खराश भी दूर हो जाएगी। दोस्तों, कफ और खांसी की समस्या को दूर करने के लिए इन्हीं सभी उपाय को करें। इससे करने से आपको काफी फायदा मिलेगा। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक व कमेंट करें और मेरी नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।